तो मेरे प्यारे भाइयों, हम फिर से हाजिर हैं काफ़ी टाइम के बाद नया वीडियो लेकर। तो देखिए 4440 का बोर्ड है। इसमें ये दोनों आईसी हमने नई डाल रखी थी, लेकिन ये बोर्ड ख़राब है तो इनको हम निकालेंगे और किस तरह से निकालते हैं वो पूरा तरीका बताएंगे आपके लिए। ठीक है, वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। और इनको निकाल के एम्पलीफायर ख़राब है एक, उसमें डालेंगे इन्हें और टेस्टिंग करेंगे। तो उसके लिए ज़रूरत पड़ने वाली है आपको सोल्डरिंग आयरन की। ठीक है, इस तरह से इसको जल्दी जल्दी से हम निकाल देते हैं। और निकाल के एकदम प्रिंट जो है ख़राब हो, कोई दिक्कत नहीं इसका, क्योंकि ये बोर्ड ख़राब है, लेकिन आईसी ख़राब नहीं होनी चाहिए हमारी। तो चलिए फटाफट से निकालते हैं और वीडियो पूरा देख लीजिएगा, कंप्लीट जानकारी देंगे आपको। और अब से ऐसे ही वीडियो डेली मिलते रहेंगे आपको, क्योंकि बीच में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी, इसकी वजह से वीडियो नहीं डल पाए हैं। दोस्तों देखिए, हमारी आईसी हमने सोल्डर सारा रिमूव कर दिया है। उसके बाद ही इस तरह से आईसी निकाल सकते हैं। तो अगर सोल्डर रह जाता है तो आप बाद में इस तरह से निकाल सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके। और फटाफट से तब तक हम आईसी को निकाल रहे हैं, आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और मेरे भाई, काफ़ी टाइम के बाद वीडियो आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। ऐसे ही वीडियो आगे भी डालते रहेंगे और अब शॉर्ट वीडियो भी डाला करेंगे छोटे छोटे, इससे आपके लिए अच्छी अच्छी जानकारी लेके आ सके। तो देखिए एक आईसी हमने निकाल ली है, देख किस तरह से। और बिल्कुल नई आईसी है, कभी ये चली नहीं है, क्योंकि डाली थी चेक करने के लिए, बोर्ड चला नहीं था ये। ठीक है, तो कभी इसकी रिपेयरिंग के भी वीडियो डालेंगे। तो दोनों आईसी देखिए इस तरह हमने निकाल ली हैं। ठीक है, तो इनको एकदम 4440 आप नंबर भी देख सकते हैं। और बोर्ड हमारा ये रहा। ठीक है, बाकी है सब कुछ इसमें ओके है, लेकिन साउंड नहीं आ रहा था। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको कि किस एम्पलीफायर में ये डालने वाले हैं। वो एम्पलीफायर भी आपने देखा होगा अगर वीडियो देखे हैं पहले के। तो देखिए ये एम्पलीफायर हमने खुद से बनाया है, इसमें 2 बेस के स्पीकर हैं ये। ठीक है, और ये ब्लूटूथ मॉड्यूल है। ठीक, एक स्पीकर इधर लगा है और एक स्पीकर इधर लगा, टोटल 4 स्पीकर हैं। आगे आने वाले टाइम में इसे भी हम मॉडिफाई करेंगे। ठीक है, तो इसी के अंदर ये ऐसी दोनों जो निकाली हमने वो डालने वाले हैं। चलिए फटाफट से इसको खोल लेते हैं और खोल के आपको दिखाते हैं। ठीक है, इसकी आईसी जो है ख़राब हो गई थी, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और ये वॉल्यूम दे रखा है एक ही वॉल्यूम, तो ये हमने खोल लिया। देखिए 4 स्पीकर लगे हुए हैं। ठीक है, और अच्छे खासे स्पीकर, काफ़ी तगड़ी मैग्नेट है बेस वालों की। और ये ट्रांसफार्मर, ये पूरा मैंने खुद से बनाया है ये। ठीक है, तो वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। और क्या कहते हैं, ये पूरा जो है इसको हम मॉडिफाई करेंगे, पूरा एक होम होम थिएटर बनाएंगे बढ़िया वाला इसको। तो इसकी किट वगैरह खोल लेते हैं। पहले क्या था, इसकी एक आईसी ख़राब हो गई थी, तो एक आईसी पे 4 स्पीकर चलाए थे हमने। तो देखिए ये इस तरह से आईसी निकाल लेनी है आपको। ठीक है, ख़राब आईसी तोड़ देनी है, पिन कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, आराम से निकल जाएगी आपकी। मैं एक देसी जुगाड़ बता रहा हूँ आपको। वैसे तो डिसोल्डरिंग करने के बहुत सारे तरीके आते हैं, वायर आती है, पंप आता है। तो ये नई आईसी हैं। ठीक है, और हमने इसको साफ़ वगैरह भी कर लिया है पूरा। तो चलिए इनको फटाफट से इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करके इसको टेस्टिंग वगैरह करते हैं। देखिए हमने दोनों आईसी डाल दी हैं। ठीक है, और आपको अगर आईसी डालना नहीं आता तो कमेंट कर दीजिएगा, हम पूरा वीडियो बना देंगे। तो इसकी जो टेस्टिंग है दोस्तों, वो हम अगले वीडियो में बनाएंगे। बाकी हम